First chapter of Class 10 NCERT's second book, Footprints Without Feet. The title of the chapter is A Triumph of Surgery, written by James Herriot. My dear students, very interesting chapter. Let's see the characters in this chapter. There are three characters. The main character is a Tricky. Tricky, a small dog. Second character, we have Mrs. Pumphrey, who is the owner of this dog, Tricky. And the third character, our narrator, and the doctor, James Herriot. So first, before we go ahead, we must know the meaning of triumph. What is the meaning of triumph? Triumph means victory. Many people, they pronounce this word wrong. The actual pronunciation of this word is triumph. Surgery. Here, surgery, all of us, we know the meaning of surgery. Surgery means a place where a doctor, dentist or a veterinary surgeon treats the patients. But here, how our writer James Herriot, how he cures a dog, let's see. So let's see the introduction of this chapter. Here is the dog named Tricky, small dog, pampered and overfed by his rich mistress. So pampered, kuch jyada hi laad ladana, pyar dikhana, aur bahut hi jyada khana khilati thi unki mistress. Okay, mistress means owner. Kiski owner? Tricky, okay, dog ki owner. Bahut hi jyada pyar ladana, okay, khana khilana. He falls seriously ill aur usi ki wajah se wo bahut jyada bimar ho jata hai. Aur uski mistress jo hai wo consult karti hai veterinary surgeon. To hamare jo veterinary surgeon hai wo hai James Herriot. To chaliye dekhte hai, does he perform an operation? Kya hamare jo doctor wo operation ke karte hai uska? Does the dog recover? Kya wo recover hote hain? Dekhte hain chapter mein. Chaliye to shuru karte hain aaj ka chapter. I was really worried about Tricky this time. Here I is the narrator, our doctor James Herriot. So he says that he was really worried about this time by seeing dog Tricky. I had pulled up my car when I saw him in the street with his mistress, okay, with his owner. Whose owner? Tricky's owner. And I was shocked. I was very much surprised at his appearance. Whose appearance? Tricky's appearance, okay, dog's appearance. He had become hugely fat. Who? Tricky, dog. बहुत ही ज़्यादा मोटा हो चुका था, like a blotted sausage. अब उसके fat को वो एक sausage के साथ compare भी करते थे. What is the meaning of sausage? Sausage means minced meat stuffed into long cylindrical case. शायद आपने hot dog अगर खाया होगा तो उसमें sausage आता है, उस तरीके से वो लग रहे थे. Okay, means अगर मैं थोड़ा draw करने की कोशिश करूँ तो इस तरीके से एक सॉसेज जो ऐसा आता है. माय ड्राइंग इज़ वेरी पुअर, बट लेकिन आप समझ गए होंगे. तो वो सॉसेज जैसा लग रहा था, विथ अ लेग एट ईच कॉर्नर, जैसे कि दोनों तरफ उसके पैर हो वैसे. हीज आइज ब्लड शॉट, उसकी आंखें एकदम लाल हो चुकी थी. र्यूमी, र्यूमी मीन्स अ वॉटरी डिस्चार्ज फ्रॉम नोज और आइज. मीनिंग ऑफ र्यूमी, पीछे ग्लोसरी में इसका मीनिंग दिया है, आप देख सकते हैं. तो उसकी आंखों में एकदम जैसा पानी जैसा निकलना वैसा, ओके, डिस्चार्ज करना. स्टेड स्ट्रेट अहेड एंड हिज टंग लोल्ड फ्रॉम हिज जॉज, तो एक ही तरफ देखता रहता था. एंड हिज टंग लोल्ड, ओके, उसकी जीभ हमेशा बाहर उसके जॉज से लटकती रहती थी, उस तरीके से उसका अपीयरेंस. तो ये पैराग्राफ में यहाँ पर जो हमारे नरेटर हैं वो हमें ट्रिक का अपीयरेंस के बारे में बताते हैं कि वो कैसा, ओके, उसकी हालत हो चुकी है, कैसी उसकी हालत हो चुकी है. Mrs. Pumphrey hastened to explain. He was so listless, Mr. Herriot. Now, Mrs. Pumphrey, she explains quickly to Mr. Herriot that he was so listless. Listless means having no energy. He seemed to have no energy. I thought he must be suffering from malnutrition. Okay, like having no energy. So, what did I decide? I have been giving him some little extras between meals to build him up. सो मैंने सोचा कि उसको थोड़ा, ओके, अगर वो माल न्यूट्रिशन से गुजर रहा है तो मुझे लगा कि उसे तो थोड़ा कुछ एक्स्ट्रा खाना देना चाहिए. तो मैंने उसको सम मॉल्ट, मॉल्ट क्या होता है कि दूध में आप कोई चीज़ मिक्स करके देते हो, वो होता है मॉल्ट. कॉडलीवर ऑयल, कॉडलीवर ऑयल क्या होता है, एक कॉड नाम की फिश होती है जिसके लीवर से मेडिसिन बनती है. तो वो कॉडलीवर ऑयल मैंने उसको देना शुरू किया. अ बाउल ऑफ हॉर्लिक्स देना शुरू किया एट नाइट टू मेक हिम स्लीप. नथिंग मच रियली, बस इतना ही दिया,
और उससे ज़्यादा मैंने कुछ दिया नहीं, अब ये कुछ ज़्यादा ही हो गया मुझे ऐसा लगता है। सो दिस इज हियर मिसेस पम्फ्रे शी टॉक्स अबाउट दैट वॉट शॉर्ट ऑफ फूड आइटम्स शी इज गिविंग हिम एंड डिड यू कट डाउन ऑन दी स्वीट थिंग्स एज आई टोल्ड यू। अब मैंने आपको बोला था पिछली बार जब आप आए थे तब मैंने आपको बोला था कि इसका जो स्वीट है मीठा है ये थोड़ा आपको कि उसके ऊपर रोक लगानी पड़ेगी, तो क्या आपने वो किया? ओ आई डिड फॉर अ बिट, यस मैंने थोड़ी देर के लिए किया था वो, बट ही सीम टू बी सो वीक आई हैड टू रिलेंट। लेकिन थोड़े दिनों के बाद मुझे पता चला कि वो बिना स्वीट के नहीं रह सकता, सो आई हैड टू रिलेंट। रिलेंट मीन्स लीव द हार्ड्स बिहेवियर, ओके मीन्स वो जो आप स्ट्रिक्टनेस होता है उसको आप पीछे छोड़ देते हो। सो आई हैड टू रिलेंट। ही डज लव क्रीम केक्स एंड चॉकलेट, सो आई कांट बेयर टू रिफ्यूज हिम। लेकिन मुझे पता है कि ट्रिकी को स्वीट चीज़ें बहुत ही ज़्यादा पसंद है, उसे क्रीम केक पसंद है, चॉकलेट पसंद है, तो मैंने उसको रिफ्यूज़ नहीं किया एंड आई स्टार्टेड सर्विंग हिम द चॉकलेट्स एंड केक्स। आई लुक डाउन अगेन एट द लिटिल डॉग, मैं डॉग की तरफ वापस में देखने लगा, यहाँ पर वापस ओके जेम्स हैरियट। दैट वॉज द ट्रबल, ट्रिकीज ओनली फॉल्ट वॉज ग्रीड। जो ट्रिकी का अगर प्रॉब्लम है तो उसे ग्रीड, उसे बहुत ही ज़्यादा लालच थी फूड की। ही हैड नेवर बीन नोन टू रिफ्यूज़ फूड। कुछ होते ऐसे जानवर, अब जानवर ही नहीं मैं तो कहता हूँ कि कुछ इंसान भी ऐसे होते हैं कि उनको कितना भी खाना दो क्योंकि वो कभी मना ही नहीं करते। अब कुछ लोग होते हैं जो खाने के बहुत ही ज़्यादा शौकीन होते हैं, उनको खाना वेराइटीज़ ऑफ फूड बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है। स्पेशली जब हम खाना देखते हैं तो हमारे मुँह में पानी आ जाता है, तो वैसा इस डॉग के साथ होता था, तो वो कभी मना ही नहीं कर पाता था। ही वुड टैकल अ मील एट एनी आवर ऑफ द डे और नाइट, दिन हो या रात हो ओके वो हमेशा खाना खाता रहता था। एंड आई वंडर्ड अबाउट ऑल द थिंग्स मिसेस पम्फ्रे हैडन मैंशन, और मैं सोच रहा था कि बहुत सारी चीज़ें जो है मिसेस पम्फ्रे ने मैंशन नहीं की है जो शायद वो करती होंगी। तो होते हैं ओके अब जो इससे एक्चुअली पता भी चलता है हमें कि मिसेस पम्फ्रे अपने डॉग से कितनी अटैच थी। और शुरू में ही आपने देखा होगा द डॉग वॉज वेरी मच पैम्पर्ड, बहुत ही ज़्यादा लाड़ प्यार, और ये तो ऐसा होता है ओके कुछ बच्चे भी इवन मैंने देखे हैं कि जो बहुत ही ज़्यादा लाड़ प्यार से पलते हैं, जो भी उनकी इच्छाएँ होती है वो पूरी की जाती है। तो यहाँ पर तो डॉग की बात की गई है, तो डॉग ओके बहुत ही ज़्यादा पैम्पर्ड था। आर यू गिविंग हिम प्लेंटी ऑफ एक्सरसाइज, ओके ये तो सही बात है कि आप इतना खाना उसको खिला रही है, बट आर यू गिविंग हिम द इनफ एक्सरसाइज, क्या उसको आप एक्सरसाइज थोड़ा करवाते हो? वेल ही हैज़ हिज लिटिल वॉक्स, हाँ थोड़ा बहुत चलता है विथ मी एज यू कैन सी, बट हॉडगिंग्स अब थोड़े बहुत वो वॉकिंग कर लेता है। लेकिन हॉडगिंग्स द गार्डनर कौन है, ये एक नया कैरेक्टर है याद रखना, जो गार्डनर हैज़ बीन डाउन विथ लंबागो। अब लंबागो क्या है, अ मस्क्यूलर पेन इन द लोअर पार्ट ऑफ द बैक, जिसको हम लंबा रीजन बोलते हैं, जो आपके कमर के नीचे थोड़ा वहाँ पर पेन होना। अब जैसे कुछ दिनों से हमारा जो गार्डनर है उसको लंबागो है, सो देयर हैज़ बीन नो रिंग थ्रोइंग लेटली, इसलिए वो अब जो पहले रिंग थ्रोइंग के लिए गार्डनर उसे ले जाता था खेलने के लिए, एक रिंग होती है शायद आपको पता होगा ओके इस तरीके से रिंग जो फेंकना और डॉग उसको पकड़ कर लेकर आते हैं, कैच करके लेकर आते हैं मुँह में, तो वो अभी बंद है, वो भी वो नहीं खेलता। सो आई होप दोस्तों यहाँ तक आपको समझ में आया, चलिए आगे बढ़ते हैं। सो नाउ आफ्टर लिसनिंग मिसेस पम्फ्रे, मिस्टर हैरियट रिप्लाइज हर समथिंग, आई ट्राइड टू साउंड सीवियर, थोड़ा स्ट्रिक्ट होकर वो बोलते हैं, नाउ आई रियली मीन दिस, इफ यू डोंट कट हिज फूड राइट डाउन एंड गिव हिम मोर एक्सरसाइज ही इज गोइंग टू बी रियली इल। मिसेस पम्फ्रे वट एवर आई एम गोइंग टू टेल यू नाउ एंड आई मीन इट, इफ़ यू डोंट कट ओके अगर आप इसका ये जो ओवर फीडिंग है जो खाना अगर इसको आप रोक नहीं लगाओगी तो ये सचमुच, और इसका अगर इसको आप एक्सरसाइज नहीं दोगे तो ये रियली बहुत ही ज़्यादा बीमार होने वाला है। किसके बात कर रहे हैं, वो ट्रिकी के बारे में बात कर रहे हैं। तो जल्द से जल्द आप इसके खाने पर रोक लगाओ और इसको एक्सरसाइज देने की कोशिश करो। यू मस्ट हार्डन योर हार्ट एंड कीप हिम ऑन अ वेरी स्ट्रिक्ट डाइट, आपको आपके दिल पर पत्थर रखना होगा कि आपको आपका हार्ट स्ट्रांग करना होगा और इसको ट्रिकी को बहुत ही स्ट्रिक्ट डाइट देना होगा। क्यों? क्योंकि मिस्टर हैरियट जो है वो वेटरिनरी सर्जन है और उन्हें पता है कि वो पैट के साथ कैसे डील करना है, डॉग के साथ कैसे डील करना है अगर ऐसी सिचुएशन में, तो इसलिए वो एक सजेशन दे रहे हैं मिसेस पम्फ्रे को, अगर आप ये जल्द से जल्द नहीं अप्लाई करोगे तो शायद
बहुत ज़्यादा और बहुत बुरी तरीके से ट्रिकी बीमार हो सकता है। तो आप प्लीज़ इसको अपने दिल पर पत्थर रखकर आप ये सारी चीज़ों का फॉलो लीजिए। मिसेस पम्फ्रे व्रंग हर हैंड्स। अब व्रंग का मीनिंग क्या होता है कि हवा में हाथों को हिलाना। सो मिसेस पम्फ्रे शी व्रंग हर हैंड्स। ओ आई विल मिस्टर हैरियट, यस मैं डेफिनेटली करूँगी। आई एम श्योर यू आर राइट, ओके मीन्स तुम सही बोल रहे हो, यू आर एब्सोल्युटली राइट, आई विल डेफिनेटली फॉलो योर इंस्ट्रक्शन, बट इट इज़ सो डिफिकल्ट, सो वेरी डिफिकल्ट। लेकिन मेरे लिए यह बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग है कि मैं ट्रिकी के साथ उतनी स्ट्रांग बनूँ। ऑफकोर्स अब उन्होंने बहुत ही ज़्यादा लाड़ प्यार से ट्रिकी को पाला है और उसको इतना वो लाड़ प्यार जताते हैं, तो उनके लिए थोड़ा स्ट्रिक्ट होना डिफिकल्ट है, ऐसा वो बोल रहे हैं। शी सेट ऑफ हेड डाउन, ओके, और फिर वहाँ से वो चले जाते हैं और अपने सर को नीचे करके अलॉन्ग द रोड एज इफ डिटरमाइंड टू पुट द न्यू रेजिम इन टू प्रैक्टिस इमीडिएटली। और उस डिटरमाइंड होकर वो जाते हैं कि रेजिम मीन्स प्रिस्क्राइब्ड कोर्स ऑफ एक्सरसाइज एंड डाइट, कि आज से तो वो बिल्कुल मीन्स एक्सरसाइज और ये जो प्रिस्क्राइब कोर्स है ये बिल्कुल आज से वो एप्लीकेबल कर देंगे। वो डिटर्मिनेशन के साथ वो वहाँ से चले जाते हैं, क्या अब कल से वो स्ट्रिक्टली इस चीज़ों पर फॉलो लेगी। आई वॉच देयर प्रोग्रेस विथ ग्रोइंग कंसर्न। ट्रिकी वॉज टॉटरिंग अलॉन्ग इन हिज लिटिल ट्वीट कोट। ही हैड होल वार्डरोब ऑफ दिस कोट्स फॉर द कोल्ड वेदर एंड अ रेन कोट फॉर द वेट डेज। नाउ हियर द नरेटर मिस्टर हैरियट ही वॉच्ड व्हाइल दे वर गोइंग and Tricky was not able to walk properly, he was tottering. Tottering means moving in an unsteady manner along in his little tweed coat. तो उसने tweeds का बना हुआ coat पहना था, और फिर बाद में narrator हमें ये भी कहते हैं कि उसका जो wardrobe था वो full of coats था, अलग अलग प्रकार के coats थे, cold के लिए थे, ठंड के लिए coats थे, even बारिश के लिए भी rain coat थे। अब यहाँ से ये तो पता चलता है कि वो बहुत ही pampered dog था, और उसकी जो मिस्ट्रेस थी वो बहुत ही ज़्यादा रिच थी, इसलिए उसने अलग अलग प्रकार के कोट्स उसके लिए खरीदे थे। ही स्ट्रगल्ड ऑन ड्रूपिंग इन हिज हार्नेस। ही स्ट्रगल्ड, अब ट्रिकी को बहुत ही ज़्यादा तकलीफ हो रही थी, बहुत ज़्यादा वो स्ट्रगल कर रहा था। ड्रूपिंग, ड्रूपिंग क्या होता है? ड्रूपिंग मीन्स बेंडिंग डाउनवर्ड्स इन हिज हार्नेस। हार्नेस मीन्स स्ट्रिंग, जो डॉग के गले में बांधी हुआ पट्टा होता है, ओके, वो उसको बोलते हैं हार्नेस। तो उसे बहुत ज़्यादा वो स्ट्रगल फेस कर रहा है चलने में, उसे चला भी नहीं जा रहा है बिकॉज बहुत ही ज़्यादा मोटा हो चुका है। आई थॉट इट वुडंट बी लॉन्ग बिफोर आई हर्ड फ्रॉम मिसेस पम्फ्रे, और मुझे ऐसा क्यों लगता है कि बहुत जल्द ही मिसेस पम्फ्रे मुझे कॉल करेगी और मुझे कॉन्टेक्ट करेगी कि उनका डॉग अब सही नहीं है, उसकी तबीयत कुछ ज़्यादा ही बिगड़ गई है। द एक्सपेक्टेड कॉल केम विद इन अ फ्यू डेज, और जैसा मैंने सोचा था वैसा ही हुआ, और वो कॉल आ ही गया। किसका? मिसेस पम्फ्रे का। मिसेस पम्फ्रे वॉज डिस्ट्रॉट, ओके, डिस्ट्रॉट मीन्स एक्सट्रीमली वरीड, बहुत ही ज़्यादा चिंता, बहुत ही ज़्यादा दुखी थी वो। ट्रिकी वुड ईट नथिंग, ट्रिकी कुछ भी नहीं खा रहा था, रिफ्यूज इवन हिज फेवरेट डिशेज, जो उसकी फेवरेट डिशेज थी वो भी नहीं खाना खा रहा था। एंड बिसाइड्स ही हैड बाउट्स ऑफ वॉमिटिंग, बाउट्स मीन्स थोड़ी थोड़ी देर में, ओके, इन द शॉर्ट स्पेल्स वो वॉमिटिंग कर रहे थे, वॉमिटिंग कर रहा था। ही स्पेंट ऑल हिज टाइम लाइंग ऑन द रग, और पूरा टाइम वो अपने रग पर के लेटा रहता था। पेंटिंग, पेंटिंग मीन्स ब्रीदिंग विद शॉर्ट, बहुत ही ज़्यादा, ओके, मीन्स ब्रीद करने लगा था। डिंट वॉन्ट टू गो फॉर वॉक्स, और वॉक के लिए भी बिल्कुल जाने के लिए तैयार नहीं था। डिंट वॉन्ट टू डू एनी थिंग, कुछ भी नहीं करना चाहता था, बस एक ही जगह पर वो, ओके, मीन्स पड़ा रहता था। I had made my plans in advance. मैंने अब वो डॉक्टर थे, वो वेट थे, इसलिए उन्होंने तो बहुत पहले ही ये मेंटल प्लान तैयार करके रखा था कि किस प्रकार का ट्रीटमेंट देना है या क्या करना है। The only way was to get Tricky out of the house for a period. अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि उनको मीन्स मिस्ट्रेस को डॉग से बहुत ही ज़्यादा लगाव था और बहुत ही पैम्पर्ड था, तो सबसे पहला काम था कि कैसे वो Tricky को मिसेस पम्फ्रे से दूर करें। I suggested that he be hospitalized for about a fortnight to be kept under observation. तो मैंने तुरंत एक suggestion दिया कि Tricky को hospitalize करना पड़ेगा, कितने समय के लिए? Fortnight. Fortnight क्या होता है? The period of 15 days to
बी केप्ट अंडर दी ऑब्जर्वेशन, उसे ऑब्जर्वेशन में रखना पड़ेगा। तो इस तरीके से वो सजेशन देते हैं, द पुअर लेडी ऑलमोस्ट स्वून्ड। अब जो मिसेस पम्फ्रे थे वो ऑलमोस्ट ये बात सुनकर तो एकदम फेंट हो गए, क्योंकि वो इमेजिन भी नहीं कर सकते कि वो ट्रिकी से दूर रह पाएंगे कि नहीं। सो सी स्वून्ड, शी वॉज श्योर ही वुड पाइन एंड डाई इफ ही डिड नॉट सी हर एवरी डे। अब वो वहाँ पर यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा श्योर हो जाती है कि अगर सी वुड श्योर ही वुड पाइन, पाइन मीन्स मिस, ओके, लॉन्गिंग फॉर एंड डाई इफ ही डिड नॉट सी हर एवरी डे, अगर ट्रिकी भी उसे नहीं देखता है, ओके, मिसेस पम्फ्रे को, तो शायद वो भी मर जाएगी। ओके, शी विल ऑल्सो नॉट डाई मीन्स बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट होगा दोनों के लिए एक दूसरे के बिना रहना। शी वॉज श्योर दैट ही वुड पाइन, ही वो बहुत डॉग बहुत ही ज़्यादा मिस करेगा एंड डाई इफ ही डिड नॉट सी हर, अगर वो डॉग उसे नहीं देख पाएगा तो हर रोज। तो आई होप दोस्तों यहाँ तक आपको समझ में आए। बट आई टुक अ फाइन फर्म लाइन, लेकिन मैंने ये फर्म डिसीजन ले लिया था। ट्रिकी वॉज वेरी इल, ट्रिकी बहुत ही ज़्यादा इल हो चुका था, बहुत बीमार हो चुका था, एंड दिस वॉज द ओनली वे टू सेव हिज लाइफ। इनफैक्ट I thought it best to take him without delay, और मैंने तो सोच लिया था कि बिल्कुल मैं लेट नहीं करूँगी और उसको तुरंत हॉस्पिटलाइज कर दूँगी। एंड फॉलोड बाई मिसिस पम्फ्रेज वेलिंग, और फिर बाद में मिसिस पम्फ्रे जो है वो वेलिंग करना शुरू कर दी थी, वेलिंग मीन्स ओके बिग क्राई। आई मार्च्ड आउट टू द कार कैरिंग द लिटिल डॉग रैप्ड इन अ ब्लैंकेट। सो आई मार्च्ड आउट, यहाँ पर नरेटर कहते हैं कि मैं कार की तरफ बढ़ा, कैरिंग द लिटिल डॉग रैप्ड इन अ ब्लैंकेट, ब्लैंकेट में रैप करके डॉग को मैं कार की तरफ लेकर आया। द एंटायर स्टाफ वॉज राउज्ड एंड मेड्स रश्ड इन एंड आउट ब्रिंगिंग हिज डे बैड। अब जो एंटायर स्टाफ था, एंटायर स्टाफ मीन्स मिसिस पम्फ्रे जैसे आपको पता ही है बहुत रिच थे, तो उनका जो पूरा स्टाफ था वो सब राउज्ड, राउज्ड का मीनिंग होता है पुट टू वर्क, तुरंत काम पर लग जाते हैं सारे मेड्स, और वो ट्रिकी का सामान पूरा कलेक्ट करने में फटाफट ओके मीन्स लग जाते हैं। अब उसका सामान क्या क्या था, उसका लगेज क्या था, नाइट बेड, फेवरेट कुशन, टॉयज, रबर रिंग्स, उसका ब्रेकफास्ट बाउल, लंच बाउल, उसका डिनर बाउल, सपर बाउल। सो ऑल दिस थिंग्स दे स्टार्ट कलेक्टिंग, रियलाइजिंग दैट माई कार वुड नेवर होल्ड ऑल द स्टफ। अब यहाँ पर नरेटर को, डॉक्टर को रियलाइज़ होता है कि ये सारी चीज़ें मेरे कार में नहीं आ सकती, बहुत ही ज़्यादा सब लगेज है ये। एज आई मूव्ड ऑफ, और वो चले गए वहाँ से, मिसिस पम्फ्रे विथ अ डिस्पेयरिंग क्राई। अब मिसिस पम्फ्रे जो है वो बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाते हैं, डिस्पेयरिंग क्राई, थ्रू एन आर्म फुल ऑफ द लिटिल कोट्स। और वो जैसे ही कार लेकर डॉक्टर जा ही रहे होते, तुरंत वो अपने आर्म्स में जो कोट होता है, लिटिल कोट होता है, वो विंडोज के थ्रू फेंक देते हैं, थ्रू द विंडो। I looked in the mirror before I turned the corner of the drive. Everybody was in tears. So, जैसे वो corner पर turn लेते हैं, वहीं से वो देखते हैं कि सब लोग बहुत ही ज़्यादा दुखी थे, and almost everyone was crying. For whom? For Tricky. Out on the road, I glanced down at the pathetic little animal gasping on the seat by my side. So, जैसे वो अब रास्ते में थे, I glanced. Glanced means look down as a pathetic little. Pathetic means miserable. This little animal gasping. Gasping means facing problem in breathing. जिनको सांस लेने में उसे बहुत तकलीफ हो रही थी क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा मोटा हो चुका था, बिल्कुल कोई एक्सरसाइज नहीं थी. On the seat, ओके, वो सीट पर, I patted, ओके, और फिर बाद में उसको वो थोड़ा ओके पैट करते हैं on his head. एंड ट्रिकी मेड अ ब्रेव एफर्ट टू वेग ही स्टील, और ट्रिकी थोड़ा वो उसका डॉक्टर का रिस्पॉन्स एक्सेप्ट करते हैं और वो टेल को वेग करते हैं, वेग मीन्स टेल को हिलाना। पुअर ओल्ड लैड, ओके, अब लैड यहाँ पर वो डॉग को एड्रेस करके बोलते हैं कि बेचारा। आई सेड यू हैवंट अ किक इन यू बट आई थिंक आई नो अ क्योर फॉर यू, ओके, मीन्स तुम्हारे अंदर इतनी भी ताकत नहीं है कि तुम अपनी पूँछ ठीक से हिला पाओ, तुम्हारे अंदर बिल्कुल एनर्जी नहीं है, और मुझे ऐसा लगता है कि मेरे पास तुम्हारा इलाज जरूर है, मैं तुम्हें ठीक करूंगा। एट द सर्जरी द हाउस होल्ड डॉग सर्ज राउंड मी। नाउ आफ्टर ब्रिंगिंग ट्रिकी
to his clinic. Surgery means here a place where Mr. Harriet treats the animal. All the household dogs surged. Surge means to move suddenly forward. All his other animals, dogs, they just came around him. Tricky looked down at the noisy pack with dull eyes, and when put down, lay motionless on the carpet. So what did Tricky do? Tricky looked down when he saw all these noisy pack. Noisy pack means here the group of dogs. So when he saw the other dogs with his dull eyes, because he did not have any energy, bilkul energy nahi thi uske paas. When put down, to jab Mr. Harriet ne uske liye ek carpet rakha, uske upar wo motionless on the carpet, wo motionless, bilkul hila dula nahi, aur us carpet pe jaakar baith gaya. The other dogs, after sniffing round him for a few seconds, decided he was an uninteresting objects and ignored him. So jo baki sab dogs the, the other dogs, after sniffing means aapko pata hi hai ki dogs kya karte hain, wo smell karte hain, wo sniff karte hain. They sniffed around him and for the few seconds and decided that he is an uninteresting object and ignored him. Aur uske upar bilkul unhone andekha kar diya use. I made up a bed for him in a warm, loose box next to the one where the other dog slept. Ab Mr. Harriet ne uske liye ek achha cozy, comfy bed banaya. Aur wo ek loose box mein tha, jahan par dusre dogs hote the, unhi ke baju mein usne unka bed banaya. For 2 days, I kept an eye on him. 2 din tak maine usko observe kiya, kise? Tricky ko. Giving him no food but plenty of water. So bahut hi zyada matra mein usko pani diya. At the end of the second day, he started to show some interest in the surroundings, and on the third, he began to whimper when he heard the dogs in the yard. So what was the reaction? On the second day, he started to show some interest in the surrounding. थोड़ा okay, वो एक्टिव और उसके अंदर वो एक्टिवनेस दिखने लगा 2 दिन के बाद, और तीसरे दिन तो वो थोड़ा विम्पर करने लगा. अब विम्पर क्या होता है? To make a series of low, feeble sound, एक हल्की सी आवाज़ निकालना, और उसकी वो आवाज़ उसके मुँह से निकलने लगी. जब उसने दूसरे डॉग्स को यार्ड में देखा, तो तीसरे दिन उसके अंदर एक चेंज देखने को मिला. तो ये देखकर डॉक्टर को भी थोड़ी खुशी हुई थी कि अब ये जो मोशनलेस कारपेट पर बैठा था, अब इसके एटलीस्ट कुछ मूवमेंट्स हो रही हैं, उसके ओके कुछ आवाज़ निकल रही हैं. नेक्स्ट, व्हेन आई ओपन्ड द डोर, Tricky trotted out and was immediately engulfed by John, the greyhound and his friends. जैसे ही यहाँ पर जेम्स हैरियट दरवाज़ा खोलते हैं, Tricky trotted means ran at the moderate pace, okay, और तुरंत भाग कर आना, out and he came out immediately and engulfed means was surrounded, okay, covered completely by whom? By Jaw. Jaw एक dog का नाम है जो greyhound breed से है, and all his friends means उसके सारे दूसरे animals. After rolling him over and thoroughly inspecting him, okay, उसको thoroughly inspect करते हैं वो किसको? Tricky को. The dogs moved off down the garden, और जो सारे dogs थे वो garden के तरफ भागते हैं. Tricky followed them. Tricky भी उनको follow करता है, rolling slightly with his surplus fat. अब वो इतना मोटा था कि वो भाग नहीं पा रहा था उनके साथ, वो roll करता जा रहा था, roll हो रहा था, okay? क्योंकि उसका जो body का fat था वो कुछ ज़्यादा ही था, इसलिए वो जब भागने जाता था तो गिर जाता था, roll हो जाता था, उसकी body पूरी roll हो जाती थी क्योंकि उसके surplus fat की वजह से. लेकिन वो भी उनके साथ involve हो जाता है, और सभी के सभी dogs garden की तरफ भागते हैं. अब यहाँ पर Tricky के अंदर एक चेंज देखने को मिल रहा है, ओके, ऑथर हमारे जो राइटर हैं वो कुछ ऑब्जर्व कर रहे हैं उसके अंदर. देखते हैं आगे. लेटर दैट डे आई वॉज प्रेजेंट एट द फीडिंग टाइम. अब जब डॉग्स का फीडिंग टाइम था, जब उनको खाना खिला रहे थे, तब वहाँ पर हमारे राइटर भी प्रेजेंट थे. आई वॉच्ड वाइल ट्रिस्टन, एक डॉग का नाम है, स्लॉप्ड द फूड इन टू द बाउल्स. स्लॉप्ड मीन्स स्पील्ड ओवर द एज ऑफ अ कंटेनर, खाने को बाहर गिराना.
अब कुछ डॉग्स होते हैं वो इतने जोर से लिकिंग करते हैं या इतने जो इतने स्पीड से वो खाना खाते हैं कि आधा खाना जो है वो बाउल से बाहर गिरता है। तो ट्रिस्टन नाम का जो डॉग था जब वो खाना खा रहा था तो आधे से ज़्यादा खाना तो बाहर गिर रहा था। देर वॉज अ यूजल हेड लॉन्ग रश, क्यों? क्योंकि एक रश होता था उनके अंदर, किसके लिए? फॉलोड बाय द साउंड्स ऑफ हाई स्पीड ईटिंग, खाने के अंदर एक कॉम्पिटिशन होता था। एवरी डॉग न्यू दैट इफ ही फेल बिहाइंड द अदर्स ही वॉज लाइबल टू हैव सम कॉम्पिटिशन फॉर द लास्ट पार्ट ऑफ हिज मील। अब यहाँ पर यह कहना चाहते हैं कि अगर कोई डॉग धीरे धीरे खाना खाता है तो बाकी सारे डॉग्स जो स्पीड में खाना खा रहे हैं वो उसके खाने उसका खाना खाने के लिए सब में कंपटीशन लग जाएगा। इसीलिए सारे के सारे जो डॉग्स हैं वो सब स्पीड में खाना खा रहे हैं ताकि उनके प्लेट्स में कोई खाना ना बचे। अगर बच गया तो फिर बाकी सब डॉग्स वहाँ पर आ जाएंगे उसका खाना खाने के लिए, तो वो एक कंपटीशन उनमें लगा हुआ है। सो आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया। चलिए देखते हैं आगे। वेन दे हैड फिनिश्ड, ट्रिकी टुक अ वॉक राउंड द शाइनिंग बाउल्स, लुकिंग कैजुअली इनसाइड वन और टू ऑफ देम। तो वो देखता था कि अगर किसी में कुछ खाना बचा हो, ओके, और वो बाउल्स को लीक करता था। नेक्स्ट डे एन एक्स्ट्रा बाउल वॉज पुट आउट फॉर हिम एंड आई वॉज प्लीज टू सी हिम जॉसलिंग हिज वे टूवर्ड्स इट। सो नेक्स्ट डे द राइटर रियलाइज्ड एंड ही केप्ट दी वन एक्स्ट्रा बाउल फॉर ट्रिकी। तो उसे बहुत खुशी हुई ट्रिकी को देखकर, दैट जॉसलिंग हिज वे, जॉसलिंग हिज वे मीन्स जो उस जो धक्का मुक्की वो कर रहा था अपने खाने के लिए वो उसे बहुत अच्छा लगा। मीन्स उसकी कुछ एक्सरसाइज हो रही थी, अब वो थोड़ा बहुत इंजॉय कर रहा था। फ्रॉम देन ऑन हिज प्रोग्रेस वॉज रैपिड, ही हैड नो मेडिसिनल ट्रीटमेंट ऑफ एनी काइंड बट ऑल डे ही रैन अबाउट विद द डॉग्स ज्वाइनिंग इन देयर फ्रेंडली स्क्रिमेजेस। अब उस दिन से उसका जो प्रोग्रेस था वो बहुत ही फास्ट हो गया, उसके अंदर बहुत जल्दी रिकवरी आने लगी। और इसके लिए डॉक्टर ने, डॉक्टर हैरियट ने कोई मेडिसिनल ट्रीटमेंट इस्तेमाल नहीं किया था, नो एनी काइंड ऑफ मेडिसिनल ट्रीटमेंट। ऑल डे ही रैन अबाउट विद द डॉग्स, लेकिन वो क्या करता था, बस बाकी सब दूसरे डॉग्स के साथ भागता रहता था, ओके, दूसरे डॉग्स के साथ वो मीन्स घूमता रहता था, फिरता रहता था। एंड ज्वाइनिंग इन देयर फ्रेंडली स्क्रिमेजेस, व्हाट इज स्क्रिमेजेस? मीन्स रफ एंड द कन्फ्यूज स्ट्रगल, और उनका जो ओके मीन्स उनके अंदर जो मस्ती रहती थी उसी में वो इन्जॉय करता था। ही डिस्कवर्ड द जॉय ऑफ बींग बॉल्ड ओवर, ट्रैम्प्ड ऑन एंड स्क्वैश्ड एवरी फ्यू मिनट्स। अब उसने वो जॉय डिस्कवर किया, कौन सा जॉय? कि बॉल्ड ओवर, कोई उसे धक्का मार देता था, ट्रैम्प्ड ऑन, उसके पैर पर कोई पैर रख देता था, स्क्वेस्ट, उसे कोई दबा देता था, और ये सारी चीज़ें वो बहुत ही ज़्यादा इन्जॉय करता था। ही बिकेम एन एक्सेप्टेड मेम्बर, ही बिकेम एन एक्सेप्टेड मेम्बर ऑफ द गैंग। अब यहाँ पर गैंग किसके बोला है? ओके, डॉग्स की गैंग। अब उसको सारे डॉग्स ने एक्सेप्ट कर लिया, जैसे आप ये इमेज में देख सकते हो, सभी डॉग्स के साथ वो घुल मिल गया है। एन अनलाइकली सिल्की लिटिल ऑब्जेक्ट अमॉन्ग दी शेगी क्रू, जैसे शेगी, शेगी यहाँ पर दिया है हैविंग अ लॉन्ग थिक हेयर, क्रू मीन्स ग्रुप। तो जैसे ये बहुत ही मीन्स शेगी क्रू है जिसके बड़े बड़े मीन्स फर होते हैं, वैसे इस पूरे क्रू में ये एक सिल्की लिटिल ऑब्जेक्ट है, तो वैसा उस गैंग में उसका भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंस था। फाइटिंग लाइक अ टाइगर फॉर हिज शेयर एट मील टाइम एंड हंटिंग रैट्स इन द ओल्ड हैन हाउस एट नाइट, ही हैड नेवर हैड अ सच टाइम इन हिज लाइफ। और अपने मील के लिए भी वो टाइगर की जैसे फाइट करता था। शाम को रैट्स पकड़ भी, मीन्स हैन हाउस में वो रैट्स को भी पकड़ता था, और ऐसा टाइम उसने लाइफ में कभी भी नहीं मीन्स देखा था। सो ही इन्जॉयड लाइक एनी थिंग, सो ही नेवर हैड सच टाइम इन हिज लाइफ, ऐसी मस्ती उसने कभी भी नहीं की थी। ऑल वाइल मिसेस पम्फ्रे होवर्ड एंग्शियसली इन द बैकग्राउंड, रिंगिंग अ डजन टाइम्स अ डे फॉर द लेटेस्ट बुलेटिन। नाउ हियर एट होम मिसेस पम्फ्रे वॉज होवर्ड मीन्स मूव्ड एंग्शियसली एंड शी वॉज थिंकिंग अबाउट ट्रिकी एंड फॉर दैट शी कॉल्ड नंबर ऑफ टाइम्स फॉर द लेटेस्ट न्यूज़, बुलेटिन मीन्स न्यूज़, दैट वॉट इज ट्रिकी और हाउ इज द ट्रिकी राइट नाउ, हाउ इज ही फीलिंग।
I dodged the questions about whether his cushions were being turned regularly or his correct coat worn according to weather. So he was not paying attention more about the questions like कि उसका कुशन टर्न किया है कि नहीं, उसने कोट वेदर के अनुसार पहना है कि नहीं अकॉर्डिंग टू द वेदर. तो ये सब क्वेश्चंस में मैं ज़्यादा ध्यान नहीं देता था. बट आई वॉज एबल टू टेल हर दैट द लिटिल फेलो वॉज आउट ऑफ डेंजर. अब ट्रिकी उसे अच्छा फील हो रहा है एंड कन्वेल्सिंग रैपिडली. कन्वेल्सिंग मीन्स रिकवरिंग फ्रॉम द इलनेस. अब वो अच्छा फील करने लगा है, अब चिंता करने की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, अब वो ठीक होने लगा है. द वर्ड कन्वेल्सिंग सीम टू बी समथिंग टू मिसिस पम्फ्रे. She started to bring round fresh eggs 2 dozen at a time to build up Tricky's strength. अब जैसे ही डॉक्टर हैरियट ने बताया कि ट्रिकी इज कन्वेल्सिंग, तो ये जो वर्ड सुनकर कि उस ट्रिकी के अंदर रिकवरी आ रही है, वो ठीक हो रहा है, तो ये वर्ड सुनकर ही मिसेस पम्फ्रे को कुछ हो जाता है. वो सोचती है कि जैसे ही ट्रिकी ठीक होगा तो उसे बहुत ज़्यादा भूख लगेगी, वो वीक होने लगेगा, तो उसकी उसका स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए वो क्या करती है, दो डजन अंडे वो हॉस्पिटल में भेजती हैं. फॉर अ हैप्पी पीरियड माई पार्टनर्स एंड आई हैड 2 eggs ईच फॉर ब्रेकफास्ट. बट वेन द बॉटल्स ऑफ वाइन बिगेन टू अराइव द रियल पॉसिबिलिटीज ऑफ द सिचुएशन बिगेन टू डॉन ऑन द हाउस होल्ड. अब यहाँ पर हमारे जो राइटर हैं डॉक्टर हैरियट, ये थोड़ा चीटिंग कर लेते हैं. इन्होंने क्या किया, फॉर द हैप्पी पीरियड He and his partners, both of them started eating the eggs which were sent by Mrs. Pumphrey. Mrs. Pumphrey ने eggs जो हैं वो of course Tricky के लिए भेजे थे, लेकिन Tricky already यही चीज़ खाना खा खा कर तो वो इतना मोटा हो गया था, इसलिए डॉक्टर को पता था कि ये उसे अभी देना ठीक नहीं होगा. तो उन्होंने Mrs. Pumphrey को भी मना नहीं किया, वो अंडे ले लिए और वो खुद खाने लगे अपने पार्टनर्स के साथ. सबको वो दो दो बांटे थे. लेकिन जब When the bottles of wine began to arrive, लेकिन उन्होंने फिर बाद में wine भी भेजना शुरू कर दिया, और that was the situation bit to dawn on the household. To dawn, dawn on means were understood by the household. Household यहाँ पर hospital, veterinary hospital. तो तब उन्हें situation का थोड़ा पता चला, तब उनको पता चला कि ये थोड़ा means Mrs. Pumphrey का कुछ ज़्यादा ही लाड़ प्यार है, कुछ ज़्यादा ही हो रहा है. फिर भी वो सारे मिल बांट कर खाने लगे. It was to enrich Tricky's blood. अब क्यों भेजने लगे, ताकि Tricky के ब्लड में Tricky का ब्लड थोड़ा एनरिच हो, ओके अच्छा हो, इसलिए वो भेजने लगे. Lunch became a ceremonial occasion with 2 glasses of wine before and several during the meal. तो अब उनका जो लंच टाइम था, किसका, डॉक्टर हैरियट और उनके जो जितने साथीदार थे, जितने पार्टनर्स थे, उन सभी के लिए लंच एक फीस्ट के जैसा हो गया. अब वो लंच को बहुत इंजॉय करने लगे. लंच के पहले भी 2 glasses ऑफ वाइन के पीने लगे, और लंच लेते समय भी, मील लेते समय भी वो सेवरल ग्लासेस वाइन के लेने लगे. तो अब उनका जो टाइम था बहुत ही अच्छा गुजर रहा था, क्योंकि वो जो फूड मिसेस पम्फ्रे के द्वारा भेजा जा रहा था, उस फूड को वो बहुत ही ज़्यादा इंजॉय कर रहे थे. वी कुड हार्डली बिलीव इट व्हेन द ब्रांडी केम टू पुट अ फाइनल एज ऑन ट्रिकीज कॉन्स्टिट्यूशन. टू पुट अ फाइनल एज मीन्स टू इम्प्रूव, टू शार्पन. Now, Mrs. Pumphrey, she sent the eggs, then wine, then now brandy. My goodness, ये dog है या पिछले जन्म का कोई प्यासा. अब जब brandy आया, तब for a few nights the fine spirit was rolled around, inhaled and reverently drunk. फिर बाद में Mrs. Pumphrey ने Tricky के लिए brandy भेजा, और कुछ रात तक The spirits was rolled around and inhaled. उन्होंने स्मेल लिया जो उनके साथ थे जो पार्टनर, they inhaled and respectfully drunk. Okay, they respectfully drunk. So means they all started enjoying. अब ये सब चीज़ें वो Tricky के लिए भेजती थी, लेकिन जो हमारे राइटर हैं कि मिस्टर जेम्स हैरियट हैं, वो और उनके पार्टनर्स वो ये सारी चीज़ें वो इन्जॉय करते थे. They were the days of content. Deep content. They were the days of deep content means satisfaction. Starting well with extra eggs. Din ki shuruaat egg se hoti thi. The morning improved and sustained by the midday wine. Phir dopahar mein wine
एंड फिनिशिंग लग्जरियस राउंड एंड द फायर विद दी ब्रांडी, और रात को ब्रांडी, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। तो इनका तो मीन्स बहुत ही ज़्यादा एंटरटेनमेंट था, इंजॉयमेंट था, बिकॉज जो भी चीज़ें ट्रिकी के लिए आती थी वो सारी चीज़ें ये लोग इंजॉय करते थे, खाते थे। इट वॉज अ टेम्पटेशन टू कीप ट्रिकी ऑन एज अ परमानेंट गेस्ट, बट आई न्यू मिसेस पम्फ्रे वॉज सफरिंग एंड आफ्टर अ फॉर्टनाइट फेल्ट कंपेल्ड टू फोन एंड टेल हर दैट द लिटिल डॉग हैड रिकवर्ड एंड वॉज अ वेटिंग कलेक्शन। टू कीप ट्रिकी ऑन मीन्स टू कीप द ट्रिकी इन द सर्जरी, ओके, उसको हमेशा के लिए अपने पास ही रखना, ऐसी फीलिंग राइटर को आ रही थी, ओके, डॉक्टर को आ रही थी। क्यों? क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा इन्जॉय कर रहे थे ये जो हर दिन उनका एक लग्जरियस जा रहा था, तो उसको वो टेम्पटिंग फीलिंग आ रही थी कि अगर ये यहीं रहता तो अच्छा रहता। लेकिन वो ये भी जानते थे कि मिसेस पम्फ्रे जो है शी वॉज़ रियली वेरी वरीड अबाउट ट्रिकीज़ हेल्थ एंड शी वॉज़ ऑल्सो सफरिंग अ लॉट। सो 15 दिन के बाद उन्हें वो फील होता है एंड ही इज़ कंपेल्ड टू फोन मिसेस पम्फ्रे एंड आस्ट हर दैट योर डॉग हैज़ रिकवर्ड एंड यू कैन कम टू कलेक्ट हिम। विद इन मिनट्स अबाउट 30 feet ऑफ ग्लीमिंग ब्लैक मेटल ड्रू अप आउटसाइड दी सर्जरी, और थोड़े ही मिनटों में एक 30 feet की चमकती ब्लैक कलर की कार सर्जरी हॉस्पिटल के सामने आ जाती है। द शॉपर, शॉपर मीन्स ड्राइवर, ओपन द डोर एंड आई कुड जस्ट मेक आउट द फिगर ऑफ मिसेस पम्फ्रे ऑलमोस्ट लॉस्ट इन द इंटीरियर। और शॉपर ने दरवाजा खोला कार का एंड आई कुड सी दैट मिसेस पम्फ्रे इन द कार, और मैं कार में मिसेस पम्फ्रे को मैंने नोटिस किया। हर हैंड्स वर टाइटली क्लैस्प्ड इन फ्रंट ऑफ हर, लिप्स ट्रेम्बल्ड, ओ मिस्टर हैरियट डू टेल मी द ट्रूथ, इज ही रियली बेटर नाउ? हर हैंड्स वर टाइटली क्लैस्प्ड, अब वो थोड़ी नर्वस दिख रही थी। इन फ्रंट ऑफ हर हर लिप्स ट्रिम्बल्ड, उसके जो लिप्स थे वो भी ट्रिम्बल कर रहे थे, और उसने मुझसे कहा, ओ मिस्टर हैरियट टेल मी द ट्रूथ, इज ट्रिकी रियली बेटर, क्या उसे सचमुच अभी अच्छा लग रहा है, वो पहले जैसा हो गया, क्या उसे बिल्कुल ठीक लग रहा है? यस, ही इज एब्सोल्युटली फाइन, देर इज नो नीड फॉर यू टू गेट आउट ऑफ द कार, आई विल गो एंड फेच हिम, यस ही इज एब्सोल्युटली फाइन, ओके, अब वो बिल्कुल ठीक है, पूरी तरीके से वो रिकवर हो चुका है, आप प्लीज कार से ना उतरे, मैं उसको लेकर आता हूं। आई वॉक थ्रू द हाउस इनटू द गार्डन, अ मास ऑफ डॉग्स वॉज हर्टलिंग राउंड एंड राउंड एंड द लॉन एंड द देयर एंड इन देयर मिड्स, ईयर्स फ्लैपिंग टेल वेविंग वॉज द लिटिल गोल्डन फिगर ऑफ ट्रिकी। सो ही वॉक्ड थ्रू द हाउस इनटू द गार्डन, ओके, वो घर से होकर गार्डन की तरफ गए, वहाँ पर अ मास ऑफ डॉग्स, मास ऑफ डॉग्स मीन्स ग्रुप ऑफ डॉग्स, वो हर्टलिंग मूविंग राउंड द लॉन एंड इन देयर मिड्स, और उनके बीच में ईयर्स फ्लैपिंग करते हुए, टेल को वेव करते हुए एक लिटिल गोल्डन फिगर, और वो कौन थे? ट्रिकी, ओके, वहाँ पर था ट्रिकी, मीन्स ट्रिकी बाकी के सारे डॉग्स थे उनके साथ वो खेल रहा था। इन 2 weeks ही हैड बीन ट्रांसफॉर्म्ड इंटू अ लीथ, 2 हफ्तों में, इन 15 दिनों में बहुत ही बड़ा चेंज उसके अंदर आया था, उसने बहुत ही अच्छा ट्रांसफॉर्म किया था, लीथ, लीथ मीन्स बहुत ही अच्छा फ्लेक्सिबल हो गया था। जब वो आया था हॉस्पिटल में बहुत मोटा था, उसकी बॉडी भी पूरा रोल कर रहा था, वो भाग नहीं पा रहा था, लेकिन अब वो बहुत ही अच्छा फ्लेक्सिबल हो गया, हार्ड मसल्ड एनिमल, एक हार्ड मसल्ड एनिमल हो गया, वो स्कीपिंग अप वेल विथ द पैक, बहुत ही अच्छा अपने आप को वो संभाल पा रहा था, स्ट्रेचिंग आउट इन अ ग्रेट बाउंड्स, अच्छी तरह से अपनी बॉडी को वो स्ट्रेच कर पा रहा था, हिज चेस्ट ऑलमोस्ट ब्रशिंग द ग्राउंड, उसकी चेस्ट जब वो स्ट्रेच कर रहा था उसकी चेस्ट ऑलमोस्ट ग्राउंड को टच कर रही थी, इतना अच्छा उसके अंदर चेंज देखने को मिल रहा था, मीन्स बहुत ही अच्छा ट्रांसफॉर्मेशन उसके अंदर दिखाई दे रहा था। आई कैरीड हिम बैक अलॉन्ग द पैसेज टू द फ्रंट ऑफ द हाउस, मैंने उसको कैरी किया फ्रंट ऑफ द हाउस। द शॉपर was still holding the car door open and when Tricky saw this, और शॉपर जब मैं पहुंचा कार के पास तो शॉपर तभी भी दरवाजा पकड़ कर खड़ा था, इस इमेज में आप देख सकते हो। When Tricky saw his mistress, he took off from my arms in a tremendous leap and sailed into Mrs. Pumphrey's lap.
और जैसे ही ट्रिकी ने अपने ऑनर को देखा, वो तुरंत उसने जंप लिया, ओके, मेरे आर्म्स में से, वो फ्रॉम माई आर्म्स एंड ट्रेमेंडस लीप, ओके, और बड़ा सा जंप लिया एंड सेल्ड इनटू मिसेस पम्फ्रेज लैप, और तुरंत जाकर वो मिसेस पम्फ्रे के पास बैठ गया। शी गेव अ स्टार्टल्ड ओ, वो बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज हो गई, ओके, ओ एंड देन हैड टू डिफेंड हर सेल्फ एज ही स्वैम्ड ओवर हर, और जैसे ही उसने घेर लिया तो उसने अपने आप को डिफेंड किया, तुरंत वो भी तैयार हो गई, ओके, उसको एक्सेप्ट करने के लिए, स्वैम्ड ओवर हर लिकिंग हर फेस एंड बार्किंग, और वो तुरंत लीक करने लगा और फेस, ओके, मीन्स बार्किंग करने लगा। ड्यूरिंग द एक्साइटमेंट आई हेल्प द शॉपर टू ब्रिंग आउट द बेड्स टॉयज कुशंस कोट्स एंड बॉल्स नन ऑफ विच हैड बीन यूज, और कुछ भी उसमें से इस्तेमाल नहीं हुआ था, जितने भी टॉयज कुशंस और ये सारी जो बाउल्स सब भेजे थे कुछ भी इस्तेमाल नहीं हुआ था, और वो सारे वो भी दे रहा था, उनको रिटर्न कर रहा था। एज द कार मूव्ड अवे मिसेस पम्फ्रे लीन्ड आउट ऑफ द विंडो, और जैसे ही कार आगे मुड़ते मिसेस पम्फ्रे लीन्ड आउट ऑफ द विंडो, टीयर शोन इन हर आइज एंड हर लिप्स ट्रेम्बल्ड, उसके आँखों में आंसू आ गए क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा खुश थी ट्रिकी को देखकर कि वो अब पहले जैसा हो गया है, ओके, मीन्स अब उसकी तबीयत बहुत अच्छी है, हिज हेल्थ इज़ फाइन अब, ओके, उनके अंदर वो बिल्कुल वरी नहीं थी, वो जो बहुत चिंता कर रही थी अब वो सब मिट गई है, एंड शी वॉज वेरी हैप्पी, तो इसलिए आंसू उनके आंखों से निकल गया, उनके लिप्स भी ट्रिम्बल हो रहे थे। ओ मिस्टर हैरियट शी क्राइड, उन्होंने कहा हाउ कैन आई एवर थैंक यू, दिस इज़ अ ट्रायंफ ऑफ सर्जरी, मैं आपका कैसे शुक्रिया अदा करूँ, ये सचमुच एक विक्ट्री ही है जिस तरीके से आपने ट्रिकी के ऊपर पर ये ट्रीटमेंट किया है, ओके, जिस तरीके से आपने ट्रिकी को क्योर किया है, उसको पहले जैसा बनाया, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सो माय डियर स्टूडेंट्स, दिस इज़ द एंड ऑफ दिस लेसन, आई होप यू हैव अंडरस्टूड द चैप्टर। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकॉन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।